they may be feeling a lot of symptoms. So asthmatics never wheeze always. There may be period when they will be disease free. हर एस्थमेटिक्स को वीजिंग होती है, लेकिन हर एक वीज जो हर एक साउंड चेस्ट से आती है वो एस्थमा नहीं है। ये वीजिंग आपको दिन के किसी समय भी हो सकती है। इवन कभी कभार हमको महसूस होता है कि जब हम शांत वातावरण में बैठे हैं, स्पेशली शाम को या रात को, जब चारों तरफ की आवाज़ें कम है, आपको अपनी चेस्ट में से खुद ही आवाज़ सुनाई देगी। तो अगर ऐसा होता है तो अपने नज़दीकी चेस्ट स्पेशलिस्ट से तुरंत मिलें और उनसे सलाह